रियलमी फ़ोन में लो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। इसको करने के लिए सबसे पहले हम सेटिंग पे चले जाएंगे। जैसे सेटिंग पे आओगे तो थोड़ा स्क्रॉल कर लेना, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करोगे तो थोड़ा नीचे चले आना है, डेवलपर ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप डेवलपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे चले आना है। और यहाँ पे देख सकते हैं इनेबल अल्फ़ाबेट वॉल्यूम, इसको इनेबल कर देना है। इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।